हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो बनारस की मुस्कान। तो दोस्तों, आज चलिए हम बनाते हैं ब्लैक टी। ब्लैक टी बनाने के लिए हम गैस पर एक पैन रखेंगे। उसमें हम 2.5 कप पानी डाल देंगे। 1 कप पानी डाल दिए। फिर हम दूसरा कप पानी डाल दिए। आधा कप पानी हम इसमें और ऐड करेंगे। जब पानी हमारा बॉयल होने लगेगा तब हम इसमें आधा इंच अदरक का टुकड़ा कूट के डाल देंगे। अदरक का टुकड़ा अदरक का टुकड़ा हमें अच्छे से कूटना है ताकि इसका सारा रस चाय में अच्छे से घुल जाए। आधा चम्मच जवाइन जवाइन डाल देंगे। आधा चम्मच हम काली मिर्च डालेंगे और 3 से 4 हम इसमें लौंग लौंग डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें छोटा आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे। 2 गुड़ हम इसमें डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को डालकर हम 5 से 10 मिनट तक हम अच्छे से बॉयल करेंगे। हमें बॉयल तब तक करना है जब तक इसका पानी थोड़ा 1/4 भाग इसमें रह जाए, थोड़ा सा पानी इसमें जल जाए। तो दोस्तों, ये ब्लैक टी हमें सर्दी ज़ुकाम खांसी बुखार हरारत से हमें बहुत जल्दी रिलीफ दिलाता है। आप इसे 2 से 3 बार दिन में पी लेंगे तो आपको सर्दी ज़ुकाम बुखार से बहुत जल्दी आपको इस तो दोस्तों, आप इस मौसम में इस चाय को ज़रूर पीजिए, जिससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा, आपका इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगा। तो देखिए कितना बढ़िया में चाय बॉयल हो रहा है। हमें चाय को तब तक पकाना है जब तक ये चाय थोड़ा सा जल के 1/4 भाग इसका न रह जाए। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें चाय को बनाना है। ये चाय मेरा पक के रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसे दो 2 कप में हम इसे छान लेते हैं। तो दोस्तों, इस वक्त मौसम चेंज हो रहा है और लगभग हम सभी के घरों में ये सर्दी ज़ुकाम बुखार सभी को है। तो दोस्तों, इस तरीके से आप ब्लैक टी बना के ज़रूर पीजिए। इससे आपको सर्दी ज़ुकाम बुखार में ज़रूर आराम मिलेगा और आपका इम्यूनिटी पावर भी अच्छा रहेगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच।